निकाल के मारेगा। आर्मी की जब ट्रक चलेगी ना तो आप गौर कीजिएगा, 34 में कहा गया है कि देश के किसी क्षेत्र में सरकार को अगर लगता है कि वहां अशांति है तो वहां मार्शल लॉ को इंप्लीमेंट कर देगा। मार्शल लॉ को कहा जाता है सैन्य कानून। कौन सा कानून? सैन्य कानून। ये सैन्य कानून लग गया ना, आपका जीना आराम हो जाएगा। और जितना करप्शन और भ्रष्टाचार और सरकारी तंत्र सुनते हैं ना, सब लोग को 10 दिन में मार के ना व्यवस्था कर देगा वहां पर आपके